हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको एक टॉपिक के बारे में बताएंगे। वो है हिचकी। हिचकी की समस्या कोई गंभीर समस्या नहीं है, लेकिन यह एक ऐसी समस्या है जिसमें ना तो आपको बेड पे पड़ा रहना रहेगा, ना आपको किसी काम करने में दिक्कत आएगी। लेकिन जब हिचकी की समस्या बढ़ती है तब यह लोगों को बहुत ज़्यादा परेशान कर सकती है। आज हम आपको हिचकी को रोकने के कुछ घरेलू उपाय बताएंगे, कुछ तरीके बताएंगे, कुछ आयुर्वेदिक चीज बताएंगे जिनका इस्तेमाल करके आप अपनी हिचकी की समस्या को जल्दी से जल्दी रोक सकते हैं। हिचकी की समस्या में आदमी बस परेशान होता है, उसको काम करने में दिक्कत आती है, लोगों के सामने निकलने में परेशानी होती है और खाना निगलने में भी थोड़ी सी परेशानी हो सकती है। हिचकी की समस्या में ऐसा नहीं है कि आदमी मर जाएगा या उसे बेड पे पड़ा रहना रहेगा या उसे दवाइयों का नियमित तौर पे सेवन करना रहेगा। कुछ सिंपल सी होम रेमेडी का इस्तेमाल करके, कुछ तरीके अपनाकर लोग अपनी हिचकी की शिकायत को दूर कर सकते हैं। तो सबसे पहला तरीका होता है पानी का इस्तेमाल करना। अगर किसी को हाल फिलहाल में ही हिचकी स्टार्ट हुई है तो 1 से 2 गिलास ठंडा पानी लें, धीरे धीरे उसे सिप सिप करके पीना स्टार्ट करें। ऐसा करने से हिचकी अचानक से ही जो आ रही है वो अपने आप ही रुक जाएगी। आप चाहें तो ठंडे पानी के अंदर आधा चम्मच शहद मिला लें, इसे मिलाकर आप पिएं। ऐसा करने से भी आपकी हिचकी की शिकायत जल्दी से जल्दी ठीक हो जाएगी। हिचकी को ठीक करने के लिए पानी का सेवन करना सबसे बेहतर और सरल उपाय माना जाता है। दूसरा तरीका होता है अकरकरा का इस्तेमाल करना। अकरकरा एक आयुर्वेदिक पौधा होता है जिसके बहुत सारे फायदे होते हैं। तो आपको अकरकरा का फूल लेना है। अकरकरा का फूल लेकर आप इसे मुंह में डालकर थोड़ी थोड़ी देर के लिए चबाते रहें। चबाने से आपको हिचकी की जो समस्या है वो पूरी तरीके से ठीक हो जाएगी। अकरकरा की पहचान करना बहुत ही ज़्यादा इजी है। यह आपको जो गलियों के अंदर जो पेड़ लगे रहते हैं उनमें ही यह शामिल होता है। अगर ये आपको वहाँ पर नहीं मिलता है तो आप इसे इजीली पंसारी की दुकान से लेकर आ सकते हैं। दूसरा तरीका और मैं आपको बताता हूँ। आप अकरकरा की जड़ का इस्तेमाल करके भी हिचकी की समस्या को ठीक कर सकते हैं। जिन लोगों को लंबे समय से हिचकी की समस्या है, कई साल हो गए हैं, उनकी हिचकी ठीक नहीं हो रही है, तो क्या करें, अकरकरा के फूल ले लें और अकरकरा की जड़ ले लें। दोनों को अच्छी प्रकार से कूट लेना है। कूटने के बाद आप इसे पीसकर इसका चूर्ण बना लें। आधा आधा ग्राम आपको अकरकरा का फूल और आधा ग्राम अकरकरा की जड़, इसे शहद के साथ दिन में 2 से 3 बार चाटने से आपकी जो हिचकी की समस्या है पूरी तरीके से ठीक हो जाएगी। साथ में थोड़ा सा ठंडा पानी पीते रहें। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। यह वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो अगर अच्छी लगी है, आपको फ़ायदा मिला है तो इस वीडियो को लाइक करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों में इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।